हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं स्लैब के बारे में। कुछ महत्वपूर्ण जानकारी या महत्वपूर्ण तथ्य कह सकते हैं आप। जब भी अगर आप स्लैब बनाते हैं तो कुछ सामान्य ऐसी बातें होती हैं जिनका हमें विशेष तौर पर ध्यान रखना होता है। हम अगर इनमें गलतियां कर देते हैं तो उसके लिए हमें बाद में या तो सीपेज प्रॉब्लम्स आती है या फिर बहुत सारी ऐसी परेशानियां उठानी पड़ सकती है स्लैब में। मतलब अगर हम बात करें कि घर में सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट जो होता है तो वो होती है स्लैब। बाकी दीवार ये सिर्फ एक पर्दी या फिर आप ये कह सकते हैं कि ये पार्टीशन का काम करती है। साथ ही साथ एक ऐसा हमें लगता है कि ये सिर्फ हमें सपोर्ट देगी कि बाहर का व्यक्ति जो है कोई अंदर आए जाए ना, ये इसको हम इस तरीके से ले सकते हैं। लेकिन स्लैब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हालांकि इम्पोर्टेंट सभी होते हैं लेकिन फिर भी स्लैब सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट, क्योंकि आज के फ्रेम स्ट्रक्चर में बीम कॉलम और स्लैब का मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं और 4 इंच जो वॉल होती है उसका हम सिर्फ पार्टीशन के तौर पर यूज़ कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि स्लैब में हमें क्या क्या ध्यान रखना चाहिए। उससे पहले छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर ले। साथ ही साथ हाउस प्लानिंग का चैनल स्टार्ट हो चुका है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में लेके जाए और उसे भी सब्सक्राइब करें। अब हम बात करते हैं स्लैब में सबसे इंपॉर्टेंट आपको सबसे पहले ध्यान रखना है कि जो सेंटरिंग है तो वो सेंटरिंग आपकी हो रही है तो उसको आप किसी भी ब्रिक्स पर यानी कि ईंट पर या फिर रेत जो सैंड है उस पर ना रखें, क्योंकि अगर ऊपर से लोड आता है तो लोड की वजह से वो इधर उधर हो सकती हैं और वहाँ का मटेरियल नीचे हो सकता है या फिर वहाँ पर स्लैब आपकी नीचे लोड के कारण बैठ सकती है, जिससे कि होगा ये कि वहाँ पर सीपेज वगैरह आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। सेकंड, ये मान लीजिए स्लैब बन रही है तो उसमें कवर ब्लॉक मैं इससे पहले भी बता चुका हूँ, और मास्किंग टेप यानी कि जो हमारी प्लेट्स होती हैं उनके बीच में हमें मास्किंग टेप यानी कि एक तरह से टेप ही होता है, इसका हम लगा देते हैं, यूज़ कर देते हैं। इससे होता ये है कि जो उसकी स्लैब में जो हम मटेरियल बनाते हैं यानी कि हम स्लैब में M20 ग्रेड का यूज़ कर सकते हैं या करते हैं, उसका जो स्लरी होता है, सीमेंट का पानी कह सकते हैं, वो वहाँ से नीचे नहीं जाता अगर टेप लग जाता है तो। और कवर जो कि हम रेनफोर्समेंट में कुछ हम उठाकर उसको देते हैं सरिया के नीचे। ये तो इनका हमें विशेष तौर पर ध्यान रखना है। हालांकि मैं ये बातें इससे पहले भी वीडियो में आपको बता चुका हूँ। इसके बाद आप अगर M20 ग्रेड का यूज़ कर रहे हैं या फिर आप अकॉर्डिंग टू IS कोड या फिर आपका मिक्स डिज़ाइन है उसके हिसाब से यूज़ कर रहे हैं तो आपको उस ग्रेड का यूज़ करना है। अब इसके बाद होता यह है कि वर्केबिलिटी जो होती है कि हम अगर हमारा वर्क तेज हो या फिर हमारी स्लैब जल्दी बन जाए, इसके कारण हम क्या करते हैं कि जो हमारे पास कंक्रीट बनना होता है उसमें हम एक्स्ट्रा पानी डाल देते हैं या यूज़ कर लेते हैं, जिसकी वजह से काम तो हमारा स्पीड से हो जाता है लेकिन समस्या यहाँ पर ये आ जाती है कि बाद में उसकी स्ट्रेंथ हमें नहीं मिलती। अगर हम एक क्यूब टेस्ट करें जिसमें हम 7 डेज 14 डेज या 28 डेज में यूज़ कर सकते हैं और उसकी कॉम्प्रेसिव स्ट्रेंथ जो हम टेस्ट करते हैं तो वो कम मिलेगी आपको अगर आपने पानी ज़्यादा मिलाएं तो, यानी कि वाटर सीमेंट रेशो यहाँ पर इफेक्ट करता है। उसके बाद फिर आपको ये याद रखना है या ध्यान रखना है कि जो आपका रेनफोर्समेंट है मिनिमम आप 10 mm का रेनफोर्समेंट यानी सरिया यूज़ करें, और उसकी स्पेसिंग आप अगर सामान्य तौर पर कहें जो आप 6 इंच ले सकते हैं, 5 से 6 इंच तक ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। मेन वार और रेनफोर्समेंट जो हम डालते हैं डिस्ट्रीब्यूशन वार की, ये दोनों आप रख सकते हैं। इसके बाद आपको ये ध्यान रखना है ये 1 वे है या 2 वे, उसके हिसाब से ही आपको उसकी डिज़ाइन करना है या फिर उसमें रेनफोर्समेंट डालना है। आई होप कुछ ये बातें जो हैं आपको आइडिया होगा इनका, मैं पहले भी इनको वीडियो में बता चुका हूँ, और कुछ ऐसी बातें हैं जिनका आपको शायद आइडिया नहीं हो तो आप यहाँ से उसको समझ सकते हैं। फ्रेंड्स, आई होप आपको आज का वीडियो पसंद आया। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, और अगर आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। अब तक के लिए थैंक यू।